होम्योपैथिक में अल्लाह के फजल से एक ऐसी बात है जो इन इन चीज़ों की बदियों से आज़ाद है होम्योपैथिक बरह रास्त किसी जरासीम पर हमला नहीं करती होम्योपैथिक सिर्फ़ जिस्म को पैगाम देती है कि तुम्हारे अंदर इस नौीयत के शरीर मौजूद हैं और वो पैगाम इस तरह देती है कि मुख्तलिफ़रासीम के इजमाही असर से जो इलामात इंसान के जिसम में पैदा होती हैं अगर उन इलामात रखने वाले जहरों की तैयार करदा दवाई हो और बहुत हल्की कर दी जाए कि वो जिसम पर किसी तरह भी गालिब ना आ सके तो बैरूनी हमला अंदर की ताकतों को बेदार करता है और बैरूनी हमला इतना खफीफ होता है कि वहीं उसी सतह पर उसे जिसम के का दफाही निज़ाम दबा लेता है और वो बीमारी नहीं होने देता जब एक दफ़ा दबा लेता है तो फिर उसको होश आती है गोया के हम ये तो नहीं कह सकते अंदर जाके कि ये हुआ लेकिन गोया यही होता है तजर्बा यही बताता है कि वो कहते हैं वो ये तो हमारे अंदर भी मौजूद है और जो दफ़ा एक दफ़ा उठ खड़ा होता है वह फिर उनको भी दबा लेता है इसलिए होम्योपैथिक एलोपैथिक की दवाओं का या बरह रास्त चाहे तबी दवा हो या एलोपैथी की दवा हो ऐसी दवाओं का मुकाबला तो जरासीम कर सकते हैं जिनका हमला उन पर हो जिसम का मुकाबला नहीं कर सकते क्योंकि अगर जिसम में खुदा तला ने इतनी सलाहियतें रखी हुई हैं कि ये अगर हज़ार साल भी तहक़ीक करें तो एक मरस के जवाब जवाब में इतनी एंटीबायोटिक्स नहीं बना सकते जितने जिसम के दफाही नज़ाम में चंद घंटे के अंदर अंदर बीमारी के हमले के एन मुताबिक तोड़ की दवा बनने बनाने की सलाहियत मौजूद है और ऐसी दवाएं लाखों बना सकते हैं लाखों बन सकती हैं जिसम के अंदर और वो दवाएँ नहीं हैं बल्कि सिपाही हैं फौजें हैं जिसम के अंदर हथियार बंद लश्कर हैं और उन लश्करों को पैदा करने के लिए अल्लाह ताला ने ऐसे खुलिए रखे हुए हैं जिनको जब पैगाम मिलता है कि तुम्हारे जिस्म के अंदर फ़लां किस्म का शैतान दाखिल हुआ है उसकी ये सलाहियत है उसकी ये ताकत है वो जिस्म के फ़लां हिस्से में मौजूद है तो ये पैगाम बाकायदा उन फैक्ट्रियों तक पहुँचता है जहाँ ये इनके ख़िलाफ़ गोला बारूद तैयार होते हैं और पैगाम ये मिलता है कि फलां किस्म का गोला बारूद चाहिए और वो जब बनता है तो उसको कैरी करने वाले फिर फौजी वो उसे लेकर चलते हैं और ऐन वहाँ निशाने पर पहुँचते हैं जहाँ मर्ज़ जगह बना रही है और जब ये सही हमला जवाब हो लगाम सही मिला हो तो किसी मर्ज़ की कोई ताकत नहीं इनका मुकाबला कर सके इसीलिए तमाम दुनिया के अतबा और डॉक्टर ये तस्लीम करते हैं कि जिन बीमारियों को हम ला कहते हैं नामालूम तरीक पर कई दफ़ा अचानक उनका इलाज हो जाता है हमें कुछ नहीं पता क्या वाक़ हुआ है और ये तस्लीम करते हैं कि जिसम में सलाहियत मौजूद है हमारे अंदर यह सलाहियत नहीं है कि हम जिसम को सही पैगाम दे सकें या हमारे अंदर यह सलाहियत नहीं कि बरह रास्त उन बीमारियों के जरासीम को मार सकें लेकिन जिसम में सलाहियत ज़रूर मौजूद है होम्योपैथी क्योंकि उस सलाहियत से इस्ता करती है इसलिए जितनी दफ़ा चाहे जरासीम जितनी दफ़ा चाहे जरासीम जितने चाहे भेस बदल लें उनका मुकाबला होम्योपैथिक दवा से नहीं होता बल्कि खुदा के कायम करदा दिफाही निज़ाम से है और उसके मुकाबले पर वो ज़रूर मगलूब होते हैं बस ये निज़ाम है इसलिए ये जो टिक्कियाँ छोटी छोटी मैं बता रहा हूँ इनको जब इस्तेमाल करते हैं तो इनके मजमू तसर से जो जिसम को पैगाम मिलता है या इनके मजमू असर से जो जिसम को तासुर मिलता है वो अमूमन उस दिफाई निज़ाम को बेदार कर देता है और अक्सर व बेशतर ये दवाएँ खुदा के फजल के साथ बहुत जल्द फ़ायदा दिखाती हैं और इनमें में और एलोपैथिक दवाओं में जो एक और फ़र्क है वो ये है कि एलोपैथिक दवाएं जिसम के, के रोज़ाना के उतार चढ़ाव के मुताबिक काम करती हैं उतार चढ़ाव से मुराद ये है कि बुखार बिलुमूम सुबह के वक्त टूटते हैं और दिन को फिर आहिस्ता आस्ता दूसरे हिस्से में तेज़ होने लगते हैं और फिर रात को ख़ूब जोश दिखाते हैं और दूसरे दिन सुबह के करीब फिर ये टूटते हैं और इस तरह कई दिन इंतज़ार करना पड़ता है हर दफ़ा एक रात के बाद दूसरी रात का हमला एलोपैथी दवाओं के असर से कमज़ोर होता जाता है लेकिन अपना वक्त ज़रूर लेती हैं होम्योपैथिक जब काम करती है तो अक्सर आप देखेंगे और हैरत से देखेंगे कि जिस वक्त बुखार तेज़ चढ़ने का वक्त है उससे पहले ही असर दिखा चुकी होती है और जिसम का दिफा उसको इब्तदाई में कमज़ोर कर देता है बीमारी को चनाचे बज दफ़ा रात को कुछ जोर दिखाते हैं बुखार ज़ोर दिखाते हैं फिर कुछ देर के बाद जिसम का रद्दने में नज़र आने लग जाता है अभी हमारा जो नवासा है बिलाल ये चंद दिन पहले बीमार हुआ इसकी वालदा बड़ी परेशान थी तो मुझे फ़ोन किया कि ये तबीयत ख़राब है पहले मैंने इसका आम नजरे से इलाज क्या फ़ायदा नहीं हुआ फिर मुझे ख्याल आया कि ये नज़ला चूँकि हो चुका था किसी और भी जरासीम असर दिखा रहे हैं यही नुस्खा मैंने भेजा और मैंने कहा मुझे शाम को शुरू किया कहते हैं बुखार तेज़ हो रहा है जितना कल इस वक्त तेज हुआ था उससे ज़्यादा तेज़ी से बढ़ रहा है एक सौ चार से ऊपर निकल चुका है और ये हालत रही तो उसमें डर है कि कल सुबह तक जिस तरह बुखार की आदत है रात सुबह से पहले पहले रात को बहुत तेज़ हो जाएगा तो मैंने कहा यह दवाएँ शुरू कर दो आधे आधे घंटे बाद बार बार दो और फ़ोन पर मुझे बताओ चुनाचे रात 10 ग्यारह बजे तक इतला मिली कि अल्लाह के फिर से बुखार टूटना शुरू हो गया है पहले 104 हुआ फिर 103 हुआ फिर एक सैफी ने बताया एक, सो, एक सो हुआ है लेकिन बड़े इतमान से हुए कोई परेशानी नहीं फिर सारे सो गए और दूसरे दिन शाम को हमारे घर पहुंचा हुआ था खेलता कूदता अब हमारे साथ आया है देख लें उसको ये सैफी आ गए मेरे पास और बड़ी सख्त परेशानी थी जिगर बंद हुआ हुआ यरकान जैसी लामतें पैदा हो गई और तीन दिन पहले की बात है और बड़े सख्त घबराए हुए थे कि सफ़र कैसे करूँगा और ये तो पहले भी एक था मुझे हुई थी तकलीफ़ और बड़ा लंबा चलती है मैंने उनको कहा आपको नुस्खा नाया था आ, में ये नुस्खा दो और उनको कहा फ़ॉरन शुरू करें और मुझे बताएँ जल्दी जल्दी रात को फ़ोन आया मैं तो बहुत बेहतर हूँ पहले से दूसरे दिन बताया कि जो पेशाब की जर्दी और गहरे रंग की इलामतें पैदा हो गई थी वो ज़ायल हो चुकी हैं और भूख लग गई है जिसम हल्का हो गया है और अब वो दौड़ते फिरते साथ आए हमारे तो होम्योपैथिक जो है वो कोई शोबदा नहीं है कोई टोटका नहीं है एक गहरी साइंस है खुदा का कर पैदा करदा एक निज़ाम शिफा है इसलिए इसको, इसको इस्तेमाल करें अगर आप समझ कर इस्तेमाल करेंगे तो अल्लाह के फिर से फ़ायदा होगा